Yes, good evening everybody and welcome to the evening of this periodic channel. Hope everyone amongst you is getting my voice well, as well as the picture clarity too. Yes, everybody, getting well? Yes, sir. Yes, thank you. Okay. So, yesterday we have started, we have taken the recap of periodic table and made it very well. This is a very fundamental chapter in order to get into inorganic chemistry, as well as this chapter is beneficial to enter into the, to have some clarity of concepts in physical chemistry as well as in organic chemistry too. So everyone need to attend this chapter well and prepare this chapter well. That is periodic table. Yesterday we have taken the recap of all the things. How is the journey began? With the classification of elements in periodic table, who were the scientists who initially tried to classify these elements, that is Dobbin and Triads, Sprotts, unitary theory, Newland's octaves, Mendeleev, Moseley. Also, we have seen a modern periodic table in detail. Then also we have seen what is the relation between electronic configuration and modern periodic table. How the electronic configuration decides or determines the place of element in periodic table. That is also what we have seen in last lecture. As well also we have seen, because of the electronic configuration, the elements in periodic table can be classified into S block, P block, D block, and F block elements. As the elements in which last added electron enter into the S subshell are called as S block elements, and so onwards. Last added electron enters in P are called as P block elements. Last added electron enter into D or D block elements and enters into F is called as F block elements. That is what we have seen. Also, we have seen some common properties of S block elements, common properties of D block elements, and common properties of block elements too. Again, that is the part also what we have discussed in last lecture. Going further, before that also we have discussed, that is what we can say here. How many elements are present in particular period? Because we know there are 18 vertical columns known as group and 7 horizontal rows known as periods. First period consists of only 2 elements. Why? Second and third element consist of 8 elements. Why? Fourth and fifth consist of 32 elements. Sorry, 18 elements each. Why? And sixth consists of 32 elements. Seven has 32, or maybe you can say it's incomplete. So why this particular period has particular number of elements? That also can be explained on the basis of electronic configuration. So I appeal each and everyone. मैं सारे बच्चों को अपील करना चाहूँगा कि electronic configuration thoroughly करना जरूरी है. Electronic configuration समझ लो बस आधे घंटे की बात है. Prepare करना, practice करना ये आपका part है. लेकिन electronic configuration बहुत ही important fundamental concept है जो कि कई सारे चीजों में जरूरी होता है और useful होता है. So that's why. Again, I will appeal you to have the expertise over this electronic configuration. Then, after the end of this topics, we are turning towards the topic of part college, you can say periodic trends or trends in periodic properties. So the next topic is trends in periodic properties. Trends in periodic properties. So we have to discuss trends in periodic properties. Already we know very well the basis used for the classification of element by Moseley is nothing but you can say atomic number. According to Moseley, physical and chemical properties of the elements are the periodic functions of their atomic number. So according to this law, atomic number is a very fundamental property of each and every element which decides the properties of elements. So according to Moseley, the properties of elements, either it may be physical properties, either it may be chemical properties, all these properties depends upon its atomic number. How it's? So, linking number of concepts, agar sare concept hum ek saath dekhte hain, hum ye achi tarah jante hain, atomic number decides the electronic structure. And electronic structure decides the structure of an atom. And structure decides the physical or chemical properties. So, mostly, when put all the elements according to their increasing number of atomic number, increasing atomic number, he found that every 8th element has the same property as like first one. So this is the periodicity. Every 8th element has the same property as like first one. If we start with 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8th element has to be put again below first one. Every 8th element has the same property like first one.
हम सेकंड से स्टार्ट करते हैं तो नाइन्थ इलेमेंट हैज द सेम प्रॉपर्टी लाइक सेकंड वन, थर्ड से स्टार्ट करते हैं तो टेंथ इलेमेंट हैज द सेम प्रॉपर्टी लाइक दिस वन, बिकॉज एवरी एट्थ इलेमेंट हैज द सेम प्रॉपर्टी. सो इन दिस वे वी कैन से देयर इज अ पीरियोडिक repetition of the properties, and that is called as an elemental repetition of the properties. This has been proved by Moseley. This has been also proved or supported by quantum mechanical model, जो हमने structure of atom के अंदर discuss किया था. So ये जो periodicity in elemental properties है, this has been proved by all these laws, and that's why आप एक बात देखिएगा, एक ही group में होने वाले सारे elements के elemental properties एक जैसे होते हैं. जैसे कि हम लोग हैलोजन्स की बात करते हैं, हमारा 17th ग्रुप इलेमेंट्स पीरियोडिक टेबल के अंदर का जो 17th ग्रुप है, जिन्हें हैलोजन्स कहा जाता है, हैलोजन्स मतलब सी सॉल्ट फॉर्मिंग इलेमेंट्स, 17th ग्रुप के सारे इलेमेंट्स क्लोरीन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्ट्राटीन, ऑल दीज कैन फॉर्म अ सॉल्ट, दे ऑकर्स इन अ सी सॉल्ट, एंड दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज सी सॉल्ट फॉर्मिंग इलेमेंट्स हैलोजन्स. सो इट इज वेरी क्लियर, ऑल दीज इलेमेंट हैज अ -1 ऑक्सीडेशन स्टेट. सी दीज आर द कॉमन प्रॉपर्टीज व्हाट वी कैन से हियर. So in this way, we can say the elements having same properties are placed in the same group. Some common properties are placed in the same group. So 18 के अंदर सारे noble gases हैं. Noble gases have some similar properties. So इसका मतलब ये है कि there is a periodicity in elemental properties, and that is very clearly understood by the scientists mostly, and that's why we get the repetition of the property. That is called as periodicity. Periodicity का मतलब है after certain interval वापस आना, है ना? जैसे हम लोग week की बात करते हैं, हमारे week में Monday, Tuesday, Wednesday. संडे के बाद वापस मंडे आता है. सो दिस इज द पीरियोडिकली वो आता है, एक साल के बाद वापस नया साल शुरू हो जाता है ना. सो ये पीरियोडिसिटी है. सनराइज एवरी डे होता है, दैट इज पीरियोडिकली, एक सर्टन टाइम इंटरवल के बाद वापस सनराइज होता है, सनसेट होता है. सो दिस इज पीरियोडिक प्रॉपर्टी, एक बार एक सर्टन समय के बाद वापस रिपीट होती है, उसे पीरियोडिसिटी कहा जाता है. उसी तरीके से इस पीरियोडिक टेबल के अंदर कई सारे प्रॉपर्टी भी पीरियोडिकली आते हैं. ओके, सो एलिमेंटल जो कि प्रॉपर्टी है जो सर्टन इंटरवल के बाद वापस आते हैं, वो तो हम मानते हैं, वो तो जानते ही हम लोग, नो डाउट. बट जैसे हम लोग कुछ फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करते हैं, देयर आर सम फिजिकल प्रॉपर्टीज, उनका भी एक ट्रेंड है पीरियोडिक टेबल के अंदर, लेफ्ट टू राइट, टॉप टू बॉटम. मतलब पीरियोडिक टेबल में हम लोग लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे या टॉप टू बॉटम मूव करेंगे, तो वो भी प्रॉपर्टी एक पर्टिकुलर पीरियोडिकली चेंज होते हैं और एक पर्टिकुलर मैनर में चेंज होते हैं, पैटर्न में चेंज होते हैं. तो ये जो फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर का जो चेंज है, वो हमें यहाँ पे डिस्कस करना है. दैट इज यू कैन से trends in physical properties, मतलब trends in periodic properties, that is physical properties or elemental properties. Elemental property तो बहुत common है, जो हमने already देखे हुए हैं, अभी हमें देखना है physical properties के अंदर का trend. But ये trend देखने से पहले हमें कुछ दो तीन concept हमें clear करने हैं. Number एक concept clear करना है, what is effective nuclear charge. So fundamental concept की बात करें हम लोग, so you can say fundamental concepts in order to get this well. Number one, that is effective nuclear charge. And number two, जो हमें डिस्कस करना है, that is nothing but you can say shielding effect. अब देखिएगा, ये दो properties बहुत important देखने हैं, that is you can say effective nuclear charge and shielding effect. ये दो property ही हमें बताते हैं, that is how the physical property changes and what the impact of this or these physical properties trend. So, देखिए, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज मतलब क्या होता है. हम एटम का स्ट्रक्चर जानते हैं, हर एटम के स्ट्रक्चर के अंदर जानते हैं, देयर इज अ एटॉमिक नंबर दैट इज डिनोटेड बाय जेड. एवरी एटम हैज एटॉमिक नंबर दैट इज डिनोटेड बाय जेड, एंड दिस एटॉमिक नंबर इज नथिंग बट द इक्वल टू नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सो दिस एटॉमिक नंबर इज नथिंग बट द पॉजिटिव चार्ज एंड इलेक्ट्रॉन नंबर इज नथिंग बट द नेगेटिव चार्ज. ओके, ये हम अच्छी तरह जानते हैं, और हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि विद इन स्ट्रक्चर ऑफ एटम, इन स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम, जैसे कि हम ये स्ट्रक्चर ऑफ एटम डिस्कस करते हैं, सो दिस इज अ न्यूक्लियस एंड अराउंड व्हिच देयर आर यू कैन से सेल्स इन व्हिच इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट. सो दिस इज द पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस एंड हियर यू कैन से इलेक्ट्रॉन्स. जो हम जानते हैं कौन से सेल्स के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अच्छी तरह जानते हैं. नाउ बीइंग दिस इलेक्ट्रॉन हैज नेगेटिव चार्ज एंड दिस हैज पॉजिटिव चार्ज, देयर लाइज अट्रैक्शन बिटवीन दिस इलेक्ट्रॉन एंड दिस न्यूक्लियस. ओके, there is an electrostatic force of attraction because nucleus is positively charged and electron is negatively charged. That's why there is an electrostatic force of attraction between this positively charged nucleus and electron which is negatively charged. Now thing is that
this nucleus has to attract all the electrons present around this nucleus. This nucleus has to attract all the electrons present around this nucleus. So this nucleus attract all the electrons. सारे electrons को attract करता है. Okay. Now, ये अगर हम बात करते हैं, say अगर हमारे sodium atom है, when we talk about the sodium, sodium का atomic number 11 है, मतलब it has plus 11 charge. Okay. Plus 11 charge. The reason behind that, the atomic number of sodium atom is 11. That means it has 11 protons and every proton has unit positive charge. So that's why total charge is plus 11 charge. So nucleus ke upar plus 11 charge hota hai. Nucleus ke upar plus 11 charge hota hai. But when this nucleus has to attract this electron, is there any possibility that total nuclear charge, which is plus 11, has the total effective nuclear charge attracting on this electron, attracting this electron? But this doesn't happen. But though the nucleus has plus 11 nuclear charge, this is not applied on this last electron or outermost electron. The reason behind that, this is the outermost electron. In between these other, there are two more cells. This is the first cell, second cell, and third cell. So, when we talk about the third cell ki electron, the nucleus zarur attract karta hai. लेकिन टोटल जो चार्ज है उसका प्लस 11, ये प्लस 11 उसके ऊपर इफेक्टिव नहीं होता है, क्योंकि ये जो दो शेल्स इन बिटवीन होते हैं वो शेल्स इन बिटवीन आ जाते हैं जो इस इलेक्ट्रॉन के और न्यूक्लियस के बीच में है और उनके बीच इन कुछ के अंदर भी इलेक्ट्रॉन है. सो दैट्स व्हाई होता क्या है कि दिस न्यूक्लियस इज शील्डेड, शील्ड कवच जिसे कहा जाता है, या पुराने तरीके में जब युद्ध कहते तो उसे ढाल कहा जाता था, दैट इज यू कैन से शील्ड. आप जानते हो सोड एंड शील्ड माना जाता था जो फाइट के लिए यूज किया जाता था, शील्ड. तो ये जो न्यूक्लियस है, दिस इज शील्ड बाय द क्राउड ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो ये जो पहला शेल है उसके इलेक्ट्रॉन का क्राउड है, दूसरा है इसका भी इलेक्ट्रॉन का क्राउड है. एंड दैट्स व्हाई इसे इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने के दोनों को पेनिट्रेट करके जाना पड़ता है, दोनों को पेनिट्रेट करके जाना पड़ता है. तो ये प्लस 11 चार्ज इसके ऊपर अप्लाई नहीं कर पाता है. जैसे कि आप लोग भी जानते हो कि आपके अंदर काफी अच्छा पोटेंशियल है ना. Everyone amongst us knows that, or everyone is confident about that. I am very talented. दुनिया में कोई बोलता है कि मैं कुछ ज़्यादा talented हूँ नहीं. Everyone feels that I am very smart, I am very talented. और हर एक के अंदर potential ज़रूर है. तुम में से हर एक चाहे तो doctor बन सकता है, हर चाहे तो engineer भी बन सकता है ना? But करेगा कौन? Prove करने के लिए हमें काम तो करना पड़ेगा. That is what we can say. तो potential हर एक के अंदर है, but दिखाता कौन है? Potential use कौन करता है? वो matter करता है. उसी तरीके से इस इलेक्ट्रॉन, इस न्यूक्लियस ने इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करना है, इसके ऊपर का प्लस 11 चार्ज इसके ऊपर अप्लाई करना है, लेकिन नहीं कर पाता है बिकॉज ऑफ सम चार्ज इज रिड्यूस्ड बिकॉज ऑफ शील्डिंग. इस कवर को ब्रेक करने में लगता है एंड दैट्स व्हाई इसके ऊपर प्लस 11 के बजाय थोड़ा सा कम चार्ज अप्लाई होता है. सो दो दिस न्यूक्लियर हैज प्लस 11 चार्ज, इट इज नॉट एबल टू अप्लाई प्लस 11 चार्ज ऑन दिस लास्ट इलेक्ट्रॉन बिकॉज ऑफ दिस न्यूक्लियस इज शील्डेड इनटू दिस वन. दिस कॉल्ड अ शील्डिंग इफेक्ट. व्हेनेवर एनी न्यूक्लियस इज क्राउडेड by shells and number of electrons, that is called as shielding. And because of shielding effect, this nucleus is not able to attract the last electron, apply or not able to apply the total charge over this last electron. And that's why total nuclear charge is different and इसके ऊपर effective nuclear charge is different. मतलब आपके अंदर काफी सारा potential है, आप use करेंगे तो अच्छे marks ला सकते हो, use नहीं करेंगे तो marks कम जरूर आएंगे. सो सिंपल थिंग है ना. तो इसलिए आपके डैड भी बोलते होंगे, मॉम भी बोलते होंगे कि हमारा बच्चा काफी टैलेंटेड है, काफी अच्छा है, काफी होशियार है, लेकिन वो यूज नहीं करता, गलत दोस्तों के संगत में शायद वो पढ़ाई नहीं करता है. दिस आर द कॉमन स्टेटमेंट जो हम घर में सुनते हैं, कहीं ना कहीं सुनते होंगे, है ना. आपको भी अच्छा लगता है जब घर वाले बोलते हैं कि हमारा बच्चा टैलेंटेड लेकिन ध्यान नहीं देता है. उसी तरीके से यहाँ पे वही होता है. तो इन दैट सेंस यू कैन से बिकॉज ऑफ द शील्डिंग इफेक्ट, दो इसके ऊपर जो चार्ज है वो इसके ऊपर अप्लाई नहीं कर पाता है. ये जो क्राउडिंग ऑफ दिस न्यूक्लियस होता है, दिस इज कॉल्ड अ शील्डिंग इफेक्ट. एंड इसके ऊपर जो चार्ज होता है, दैट इज कॉल्ड इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. तो न्यूक्लियर चार्ज और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज डिवाइडेड बाय ZeF. दिस इज नथिंग बट द इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज डिवाइडेड बाय ZeF. ये वी कैन से हियर, एंड दिस इज नथिंग बट द टोटल चार्ज माइनस अ सिग्मा व्हिच इज कॉल्ड अ शील्डिंग इफेक्ट. तो दिस इज द फॉर्मूला व्हाट वी गेट हियर. ये फॉर्मूला हम लोगों को मिल जाता है. बिकला नहीं है. Effective nuclear charge is noted by Z. Z is a atomic number, that is effective nuclear charge. Z is a total charge, जो कि मैंने इस केस में बताया कि आपको सोडियम के केस में यहाँ पे मिलेगा plus 11. Minus sigma is nothing but shielding effect. The shielding effect is noted by sigma. तो ये shielding effect कितना है?
कितना शील्डिंग इफेक्ट है उसके आधार पर हमें यहाँ से शील्डिंग, दिस इज नॉट द सिक्स, दिस इज द सिग्मा इफेक्ट, बेटर यू कैन राइट लाइक दिस वन, सो दिस इज सिग्मा, सो ये सिग्मा है, सो टोटल न्यूक्लियर चार्ज माइनस सिग्मा गिव्स यू द टोटल इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. तो एवरी एटम हैज टोटल न्यूक्लियर चार्ज डिफरेंट एंड हैज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिफरेंट. तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो कि लास्ट इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन के ऊपर अप्लाई होता है बाय दिस न्यूक्लियस. सो व्हाटएवर द इलेक्ट्रिक चार्ज दिस न्यूक्लियस इज एबल टू अप्लाई ओवर दिस लास्ट इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन दैट इज नथिंग बट यू कैन से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज. एंड दिस इज नॉट बिकॉज ऑफ द शील्डिंग इफेक्ट. शील्डिंग इफेक्ट इज दैट व्हेन दिस न्यूक्लियस इज क्राउडेड बाय द शेल्स सब सेल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स देन दैट्स कॉल्ड अ शील्डिंग इफेक्ट. और बिकॉज ऑफ दिस शील्डिंग इफेक्ट द न्यूक्लियर चार्ज शील्डिंग इफेक्ट इज हायर. Effective nuclear charge is lower. Shielding effect is lower. This is higher. तो ये inversely proportional to है मतलब. Shielding effect बढ़ेगा. जितना ज़्यादा shielded होगा, उतना effective nuclear charge कम होगा. और जितना shielding effect कम होगा, इतना effective nuclear charge ज़्यादा होगा. That is you can see inversely proportional to. ये दो concept बहुत important होते हैं in order to discuss the trends in physical properties. Trends in physical properties और periodic properties की बात करते हैं हम लोग. ये देखने के लिए दो कॉन्सेप्ट देखिएगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज एंड शील्डिंग इफेक्ट. दिस आर द टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. नाउ पहले ये दोनों ट्रेंड देखते हैं और फिर उसके बाद प्रॉपर्टी के लिए हम लोग मूव करते हैं. दोनों ट्रेंड्स पीरियोडिक टेबल में किस तरीके से चेंज होते हैं ये हमें डिस्कस करना पड़ेगा. ठीक है, सो लेट्स हैव द रफ डायग्राम ऑफ दिस पीरियोडिक टेबल. सो दिस इज रफ डायग्राम ऑफ पीरियोडिक टेबल यू कैन से हियर. सो दिस इज टॉप ऑफ द पीरियोडिक टेबल, दिस इज बॉटम, this is you can say left side and this is you can say right side. Okay, periodic table ki left side right side aisa kaha jata hai because hame sare trends isi tarike se discuss karna hai. So whatever the trend we discuss top to bottom and left to right kya hota hai hame dekhna hai. Top to bottom aate samay across the group aate hai aur left to right jaate samay across the period jaate hai hum log. To ye dono ki baat karte hai hum log, effective charge ki hum log baat karte hai. Effective charge hota kya hai iske liye main aapko example dena chahunga. Yahan pe kuch element jo hai is tarike se diya, so like this yahan pe. So here you can say sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, or you can say argon. Yeah. अभी देखिए, this is you can say third period what I have seen. Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon. ये दिया मैंने because ये सारे elements बहुत common हैं आप जानते भी होंगे. तो मैंने ये दिया है. अभी this is called as across the period and this is called as across the group. When we talk about effective nuclear charge, अब देखिएगा ये sodium का जो चार्ज दिखता है वो plus 11 है. और जब हम लोग argon तो छोड़ दे दीजिए, ये सारे जो ट्रेंड्स है वो नोबल गैसेस को अप्लाई नहीं होते, सारे ट्रेंड्स 17th ग्रुप तक ही चलते हैं, that is called as halogen. So this is 17th ग्रुप, ये 18th ग्रुप है, वहां नहीं होता है. So first से लेकर 17th तक ही सारे ट्रेंड आपको दिखाई देते हैं. सो सोडियम से लेकर क्लोरीन तक चलते हैं तो क्लोरीन इज प्लस 17. ओके, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर प्लस 17 है, दैट इज व्हाट वी गेट हियर. ये है, तो हम जब सोडियम से लेकर क्लोरीन तक मूव करेंगे तो आप देखिए शेल्स वही रहता है, शेल्स वही रहता है. ये भी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन है 1s2s2 थर्ड, मतलब थर्ड एस में लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है. अब इसका भी थर्ड पी में लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है. दोनों के अंदर शेल सेम है, नंबर ऑफ शेल सेम है. चलो चाहे तो मैं आपको चाहे तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन लिख के दिखाता हूं. सोडियम देखिए, सोडियम 11 has electronic configuration 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. And chlorine 17 has the electronic configuration 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. This is the electronic configuration 3p5. तो आप देखिए क्लोरीन में 17 इलेक्ट्रॉन्स है और इसका लास्ट इलेक्ट्रॉन थर्ड शेल में. सोडियम में 11 इलेक्ट्रॉन्स है, उसका भी लास्ट इलेक्ट्रॉन थर्ड शेल में है, नो डाउट एट ऑल. तो सोडियम और क्लोरीन को हम कंपेयर जब करते हैं, सोडियम क्लोरीन को कंपेयर करते हैं तो दोनों में भी आउटर मोस्ट शेल की बात करते हैं, थर्ड शेल ही है, थर्ड शेल ही है, मतलब अक्रॉस द पीरियड चलेंगे थर्ड शेल ही है. तो होता क्या है कि सोडियम का न्यूक्लियर चार्ज प्लस 11 है और क्लोरीन का न्यूक्लियर चार्ज प्लस 17 है. बट जैसे हम लोग इस तरफ मूव करते हैं, सो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीज, मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की बात करते तो इंक्रीज होता है. इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है, रीजन भी अंडर, इसका न्यूक्लियर चार्ज प्लस 11 है और इसका न्यूक्लियर चार्ज प्लस 17 है. तो ये दोनों में फर्क है, ये ज्यादा है, प्लस 17 ज्यादा है. तो इसके ऊपर न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है इसलिए इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी ज्यादा होगा, क्योंकि सेल रिमेंस द सेम, इसका भी थर्ड सेल है, इसका भी थर्ड सेल है. तो ये
प्लस 11 चार्ज को थर्ड शेल के इलेक्ट्रॉन को अटैक करना है, और यहाँ पे प्लस 17 चार्ज को थर्ड शेल के इलेक्ट्रॉन को अटैक करना है। तो दोनों को भी, मतलब सोडियम के न्यूक्लियस को भी थर्ड शेल के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करना है, और क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के न्यूक्लियस को भी थर्ड शेल के इलेक्ट्रॉन को ही अट्रैक्ट करना है। फर्क किस बात का है? सोडियम का न्यूक्लियर चार्ज प्लस 11 है और क्लोरीन का न्यूक्लियर चार्ज प्लस 17 है, और दोनों को थर्ड शेल ही अट्रैक्ट करना है। इसका मतलब ये होता है कि सोडियम का इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम है क्योंकि प्लस 11 है, और इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज 17 है, बल्कि सेल सेम है। दोनों को तीन शेल ही अट्रैक्ट करने, थर्ड शेल के इलेक्ट्रॉन ही अट्रैक्ट करने। दैट्स व्हाई हम इस तरफ जैसे मूव करते जाते हैं, सोडियम से आगे मैग्नीशियम में प्लस 12 है, एल्यूमिनियम प्लस 3 है, सिलिकॉन में प्लस 14 है, सो ऑन, बट ये बढ़ता जाता है। तो इसका मतलब है अक्रॉस द ग्रुप पीरियड जब हम इस तरफ मूव करते हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाता है। देखिए इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का ट्रेंड देखिएगा, द ट्रेंड ऑफ इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस अक्रॉस द पीरियड फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, अक्रॉस द पीरियड फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। टॉप टू बॉटम की बात करते हैं, सोडियम के नीचे पोटेशियम आता है यहाँ पर, पोटेशियम, और पोटेशियम 19, पोटेशियम का कितना चार्ज है 19, पोटेशियम का चार्ज 19 है, उसके नीचे और चार्ज बढ़ता जाता है, सो ऑनवर्ड्स यू कैन से न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता जाता है, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता जाता है। सो डाउन द ग्रुप की बात करेंगे तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जा रहा है, मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ता जा रहा है। ओके, सो इन दैट सेंस यू कैन से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज लेफ्ट राइट बढ़ता जाता है, और डाउन द ग्रुप इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज एक्चुअली बढ़ता जाता है, बट शेल भी बढ़ता जाता है। तो अगर हम इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की बात करेंगे तो वो कम होता जाता है, क्योंकि शील्डिंग बढ़ते जाता है। समझ रहे हैं आप लोग? पोटेशियम में लास्ट इलेक्ट्रॉन उसका, सोडियम का लास्ट इलेक्ट्रॉन 3s में है, पोटेशियम का लास्ट इलेक्ट्रॉन 4s में है, 4s में है। तो पोटेशियम में भले ही चार्ज प्लस 19 हो, लेकिन चार शेल्स वहां पे होते हैं। सो दैट्स व्हाई इसका न्यूक्लियर चार्ज भले ही ज्यादा हो, लेकिन इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होता है। तो डाउन द ग्रुप इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीज होता है, ट्रेंड समझिएगा, बहुत मैटर करेगा। लेफ्ट टू राइट की बात करेंगे तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाता है, बिकॉज न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, शेल रिमेन द सेम। ओके, एंड दैट्स व्हाई इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाता है। टॉप टू बॉटम चलेंगे हम लोग तो शेल्स बढ़ते जाते हैं, न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ता है, शेल्स भी बढ़ते हैं, एंड हेंस इसके कारण इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीज होता है एक्चुअली, बिकॉज शील्डिंग ज्यादा होता है, शील्डिंग ज्यादा होता है। देखिए पोटेशियम का हम देखते हैं तो पोटेशियम 19 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन यहाँ पे लिखता हूँ मैं, पोटेशियम 19 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1, तो इसका लास्ट इलेक्ट्रॉन 4s में है। तो पोटेशियम का स्ट्रक्चर निकालते हैं हम लोग, तो पोटेशियम के इसमें चार सेल्स दिखते हैं आपको, चार सेल्स दिखते हैं। ओके, सो आप देखिएगा स्ट्रक्चर ऑफ सोडियम लाइक दिस, 1 2 3, यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरीन 1 2 3, यहाँ पे सोडियम पोटेशियम 1 2 3, एंड दिस इज द 4। तो आप देखिए पीरियोडिक टेबल में हम लोग जब टॉप टू बॉटम आते हैं इस तरीके से डाउन द ग्रुप, एंड दिस इज अक्रॉस द पीरियड आते हैं हम लोग, ये हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सोडियम से लेकर क्लोरीन तक मूव करेंगे तो शेल रिमेन द सेम, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है, लेकिन न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाता है, और न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाएगा तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ता जाएगा। इस तरह न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है लेकिन शेल्स भी बढ़ते हैं, सोडियम में जबकि 3 सेल्स है, पोटेशियम में 4 सेल्स होते हैं, उसके नीचे रुबिडियम में 5 सेल्स होते हैं, सेसियम में 6 सेल्स होते हैं, सो नंबर ऑफ सेल्स बढ़ते जाते हैं, और जितने सेल्स बढ़ेंगे तो अभी ये इलेक्ट्रॉन अगर अट्रैक्ट करना है इस न्यूक्लियस को तो 1 2 3 सेल्स को उसे पार करना पड़ता है, एंड दैट इज दैट मींस दिस न्यूक्लियस इज शील्डेड बिटवीन द क्राउड ऑफ इलेक्ट्रॉन बिटवीन द 3 सेल्स। तो शील्डिंग बढ़ेगा, और शील्डिंग बढ़ेगा तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होगा। These are very important and what we need to understand, ये दो effective nuclear charge and shielding effect, ये दोनों एक बार हम समझ गए तो बाकी जो सारे trends है वो समझना कहीं भी difficult नहीं, कहीं मुश्किल बात नहीं आएगी आपको। समझ रहे आप लोग? So in that sense what we can say here, so ये देखिए आप लोग, हम इस periodic table में down the group आते हैं, किसी भी group में आइए, मैंने यहाँ का example दिया, किसी भी group में आइएगा, chlorine, bromine, iodine नीचे चले आते तो उसी भी group में आइएगा। Down the group atomic number increases, शेल्स ऑल्सो इंक्रीजेस, और जैसे शेल्स बढ़ते जाएंगे शील्डिंग बढ़ता जाएगा, शील्डिंग मतलब क्राउडिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, शील्डिंग मतलब क्राउडिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, शायद पिक्चर इज गेटिंग ब्लर, ओके, शील्डिंग मतलब क्राउडिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया था कि जितने शेल्स बढ़ते जाएंगे आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन के ऊपर उतना ही न्यूक्लियर चार्ज कम अप्लाई होगा, बिकॉज इट इज शील्डेड। सो डाउन द ग्रुप, डाउन द ग्रुप, हम पीरियोडिक टेबल में जब डाउन आएंगे तो
तो शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा होता है, सो दैट्स व्हाई शील्डिंग इफेक्ट बढ़ेगा, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, कम होगा। और अक्रॉस द पीरियड की बात करते हैं, सो अक्रॉस द पीरियड दो न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस, नंबर ऑफ शेल रिमेन द सेम, दैट्स व्हाई इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीजेस, शील्डिंग डजंट इंक्रीजेस, शील्डिंग रिमेन द सेम, बट डाउन द ग्रुप शील्डिंग इंक्रीजेस, दैट्स व्हाई इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीजेस। सो दिस इज द ट्रेंड for these two properties, that is for shielding effect and effective nuclear charge occurs. And based on that, we are going to discuss the trends. अभी मैं clear बताना चाहूँगा, जिन बच्चों को तुम्हें से ये concept समझा हुआ है, इन्हें आगे के trend में जरा भी मुश्किल नहीं आएगी। तो hope so, everyone got it. अगर नहीं है, तो अभी बोलो, I will clear the topic again. What is effective nuclear charge and what is shielding effect? समझा हुआ? Then I will move on to next topic, called your actual trends in physical properties. That is the first trend is nothing but the atomic radius. That is also called as atomic size. So, is there any difficulty to anyone regarding this effective nuclear charge or shielding effect? If not, sure, I will proceed ahead. Yes, is there any doubt to anyone? बोलिए किसको doubt है यहाँ पर? Okay, no doubt. ठीक है. कोई बात नहीं, इफ यू डोंट हैव डाउट देन आई विल प्रोसीड ऑन नेक्स्ट फॉर दिस। यू कैन से ट्रेंड्स इन फिजिकल प्रॉपर्टीज, स्पेशली फर्स्ट इज नथिंग बट द एटॉमिक रेडियस और एटॉमिक साइज। लेट्स मेक लेट्स मूव टू द एटॉमिक साइज। ओके, अभी ट्रेंड्स इन फिजिकल प्रॉपर्टीज, trends in physical properties, number one is you can say atomic radius. We have to discuss the radius of atom. अभी तुम्हें से काफी सारे बच्चे 10 तक तो मैथ्स देखा है आपने, अभी भी कुछ लोगों का मैथ्स है और रेडियस अच्छी तरह जानते हो, नो डाउट। सो वी हैव टू डिस्कस द रेडियस। नाउ सी देखिए कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम, जैसे कि सोडियम की बात करते हैं हम लोग, सोडियम सोडियम में तीन सेल्स होते हैं, फर्स्ट सेकेंड एंड यू कैन से थर्ड सेल। So this is the nucleus and this is the last electron. This is the last electron. So this is nothing but the radius. किसी भी circle का radius ही होता है, right from the center point to the point on the circumference. Circumference पे जो point होता है वो होता है radius. And this is the atomic radius. Now the thing is that किसी भी atom का structure limited नहीं होता है। कोई नहीं कह सकता कि atom का structure यहाँ पे limited होता है। जैसे कि हमारा घर limited होता है, size उसका limited होता है, उस तरीके से atom का structure limited नहीं होता है। एटम में अनलिमिटेड नंबर ऑफ सेल्स होते हैं, अनलिमिटेड नंबर ऑफ सब सेल्स होते हैं, बट हम वहीं पे कंसीडर करते हैं जहां पे उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन है। तो सोडियम का लास्ट इलेक्ट्रॉन हम देखा, सोडियम का लास्ट इलेक्ट्रॉन थर्ड एस में है। बी क्लियर, सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन बताता है, इसका लास्ट इलेक्ट्रॉन 3s में, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन जिस सेल में है वो सेल ये है। सो द रेडियस फ्रॉम द न्यूक्लियस टू द लास्ट इलेक्ट्रॉन और टू द सेल ऑफ द लास्ट इलेक्ट्रॉन इज नथिंग बट द रेडियस, इसे हम लोग रेडियस ऐसे कहते हैं। तो एटॉमिक रेडियस इज दिस। But how this atomic radius is calculated? How this atomic radius is calculated? So there are metals, there are non-metals. How we are going to calculate the radius of them? For example, चलो हम chlorine की बात करते हैं, Cl की बात करते हैं। हम लोग Cl का structure क्या होता है? Cl plus Cl produces Cl. तो ये Cl2 बनता है। Cl2 molecule जब बनता है तो ऐसा है। तो suppose कि ये पहला Cl2 molecule है और ये दूसरा Cl2 molecule है। ये दो, मतलब ये Cl का एक chlorine का atom है, दूसरा atom है। Now ये जो न्यूक्लियस है इस एटम का है और ये न्यूक्लियस इसका है, दोनों क्लोरीन एटम्स है, ये वाला। सो ये जो होता है, दिस इज नथिंग बट यू कैन से बॉन्ड लेंथ, इसे कहा जाता है बॉन्ड लेंथ। दिस इज नथिंग बट द बॉन्ड लेंथ, डिस्टेंस बिटवीन द टू न्यूक्लियस। खास करके नॉन मेटल्स में, नॉन मेटल्स आर बॉन्डेड बाय कोवेलेंट बॉन्ड। ये नॉन मेटल्स है, क्लोरीन इज अ नॉन मेटल, सो Cl2, O2, F2, Br2, दीज आर द मॉलिक्यूल्स विच आर फॉर्म बाय कोवेलेंट बॉन्ड। उनके बीच में कोवेलेंट बॉन्ड है। तो कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है? Bond between the bond formed by sharing of electrons, and this is the single bond. We have to consider compulsory single bond. Then this is first chlorine atom, this is second chlorine atom, and this is the bond length between them. This is the bond length between them. So, अभी होता क्या है? Whatever this bond length is there, whatever the bond length is there, this bond length को अगर देखते हैं तो this is 198 picometer. कितना होता है? 198 picometer है actual chlorine atom का. So उस तरीके से देखते हैं तो ये तो इसे अगर डिवाइड बाय 2 करते हैं तो रेडियस आएगा। तो रेडियस इज इक्वल टू बॉन्ड लेंथ डिवाइड बाय 2, बॉन्ड लेंथ डिवाइड बाय 2, तो बॉन्ड लेंथ कितना है? 198 डिवाइड बाय 2 इज द 99 पिकोमीटर।
सो रेडियस ऑफ क्लोरीन एटम इज 99 पिकोमीटर. यहां पे दो तीन चीजें हैं. कंपल्सरी दिस शुड बी अ नॉन मेटल विच इज फॉर्म अ कोवलेंट बॉन्ड हैविंग अ सिंगल बॉन्ड बिटवीन दैम. दोनों एटम के बीच में सिंगल बॉन्ड होना जरूरी है. नंबर वन. नंबर टू, विल मेजर द बॉन्ड लेंथ एंड देन दिस बॉन्ड लेंथ इज डिवाइड बाय टू बिकॉज सी ये दोनों अगर बॉन्ड लेंथ है तो दिस इज नथिंग बट द रेडियस. ये इसका रेडियस है, इसका रेडियस है. द बॉन्ड लेंथ इज ट्वाइस रेडियस. तो बॉन्ड लेंथ इज नथिंग बट द 2 into r, that is twice radius. So radius is the one half of the bond length. So इस तरीके से हम लोग radius निकालते हैं. This is nothing but the atomic radius. Metal के केस में, मानो दो metal इस तरीके से बनते हैं like this. इस तरीके से metal का crystal lattice होता है, structure होता है. तो इसमें से ये nucleus और ये nucleus, दो nucleus का बीच का जो distance है उसे हम लोग bond length कहेंगे. और bond length का one half is nothing but the radius of that metal. सोडियम मेटल की बात करते हैं, पोटेशियम मेटल की बात करते हैं, ये इस तरीके से अटैच होते हैं. और ये जो इस तरीके से अटैच होते हैं उनका जो हाफ डिस्टेंस होता है दैट इज नथिंग बट बॉन्ड लेंथ. उसे हम लोग बॉन्ड लेंथ कहते हैं. एंड दैट वन हाफ ऑफ द बॉन्ड लेंथ इज नथिंग बट द एटॉमिक रेडियस. सो दिस एटॉमिक रेडियस की हम लोग बात करते हैं. सो ये जो एटॉमिक रेडियस है, ये एटॉमिक रेडियस अक्रॉस द पीरियड और अक्रॉस द ग्रुप होता क्या है. तो हम अगर यहाँ पे बात करेंगे, हम दोनों एटम की बात करते हैं. सोडियम इज लार्जर इन साइज and chlorine is smaller in size. Chlorine is smaller in size. The reason behind that, chlorine के अंदर effective nuclear charge ज़्यादा है, and that's why size contract होता है. तो across the period चलते हैं हम लोग, तो इधर के जो left side के जो atom है उनका size large है और इधर के जो atom है उनका size small है. तो sodium is larger in size whereas chlorine is smaller in size. The reason behind that, effective nuclear charge and shielding effect, उसके कारण. So this is smaller in size, this is larger in size. तो दो सोडियम एटम जब इकट्ठा आएंगे तो उनका रेडियस भी ज्यादा होगा और दो क्लोरीन एटम इकट्ठा आएंगे तो उनका रेडियस भी क्या होगा, कम होगा. सो द ट्रेंड ऑफ एटॉमिक रेडियस इज एटॉमिक रेडियस डिक्रीजेस फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. एटॉमिक रेडियस डिक्रीजेस फ्रॉम लेफ्ट टू राइट एंड टॉप टू बॉटम एटॉमिक साइज इंक्रीजेस. शील्डिंग इफेक्ट इंक्रीजेस. इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीजेस. दैट्स व्हाई द एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस. टॉप टू बॉटम एटॉमिक रेडियस increases. So this is the trend of atomic size. Now, हमें एग्जाम में जब लिखना है और एग्जाम में जब पूछा जाएगा तो आपको पूछा जाएगा कि explain the trends in physical property for atomic radius. तो सबसे पहले what is atomic radius ये हमें explain करना पड़ेगा. So atomic radius is this. How atomic radius is the distance of the last electron from the nucleus is nothing but the atomic radius. How it is measured in case of covalent compound that means non-metals. They are formed by covalent bond. A single bond must be there. The bond length is measured. And bond length is the distance between the nucleus of the two bonded atom, single bonded atom. And one half of the bond length is nothing but the atomic radius. Metal ke case mein, bond length is nothing but the distance between the nucleus of two atoms, two closely bonded atoms. And one half of this is nothing but the radius. So radius is one half of the bond length. And that radius is nothing but the atomic radius. The trend of atomic radius depends upon effective nuclear charge and as well as you can say shielding effect. So across the period, atomic size decreases and that's why nuclear effective nuclear charge increases and hence radius decreases. And top to bottom, atomic size increases, effective nuclear charge decreases, shielding effect increases, and that's why atomic radius increases. Top to bottom atomic radius increases. बोलना है तो सिंगल लाइन. लेफ्ट टू राइट एटॉमिक रेडियस डिक्रीजेस. टॉप टू बॉटम एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस. सो दिस इज द सिंपल ट्रेंड. बट द रीजंस बिहाइंड दैट इज नथिंग बट इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज एंड शील्डिंग इफेक्ट. दैट रीजन हैज टू बी प्रोवाइडेड और गिवन फॉर दिस वन. क्लियर दिस? सो दैट इज व्हाट वी कैन सी हियर फॉर द ट्रेंड इन एटॉमिक रेडियस. टुमारो वी विल डिस्कस ट्रेंड इन आयोनिक रेडियस. सो टिल देन थैंक यू वेरी मच. सी यू टुमारो. बाय बाय.